तकरीबन 1.5 कप मैक्रोनी थी और इसको 2 कप या 2.5 कप पानी में 1 टेबलस्पून नमक और 1 टेबलस्पून ऑयल डाल के इसको पका लिया अच्छी तरह से। ये देखिए ये गल गया, अब इसका पानी निकाल लिया। अब इसको इसका गर्म पानी निकाल देंगे और ऊपर से इसका ठंडा पानी डालेंगे। ठंडे पानी से इसको धो लेंगे। ये बॉइल्ड मैक्रोनी शामिल करेंगे सबसे पहले। सेब इनका छिलका नहीं उतारा और इनका क्यूब्स में काट लिया था। और ये शिमला मिर्च है, टमाटर और खीरा, बीज किसी के भी नहीं है, सिर्फ इनको आपने फाइनली चॉप कर लेना। ब्लैक ऑलिव स्लाइस, ये मशरूम थे, 3 पैक मशरूम, इनको आप पानी में बॉईल कर लेंगे। एक टीस्पून नमक शामिल करेंगे। वाइट पेपर्स हाफ टी स्पून, ओरिगेनो लीव्स 1 टीस्पून, सफ़ेद सिरका 2 टेबल स्पून, ऑलिव ऑयल ये 1 टेबल स्पून। अब इनको मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद आपने इसको तकरीबन 1 से 2 घंटे के लिए छोड़ देना ताकि इन सारी चीज़ों का अरोमा अच्छी तरह से निकले और सैलेड का जायका बने। अब इसको डिश आउट करेंगे। सैलेड हमारा रेडी है। रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, दूसरों तक पहुंचाएं। हमेशा खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह हम सब के घरों के दस्तरखान को वसी रखे।